सारे दोस्तों ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ पेज लाइक कर लो, चैनल सब्सक्राइब कर लो। सरप्राइज कर दो। तो यार हम चैनल सरप्राइज करना बनता है ना, कह दे चैनल सब्सक्राइब कर दियो भैया। कर दे हन। ले फिर तू खुश हो जा, सरप्राइज हो जाना है तेने। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपका भाई ज़ुहैब खान और आज अभी मैं ड्यूटी से आया हूँ और टाइम जो है तकरीबन 4 बज गए हैं। और ये बैठे जी काशिफ साहब। काशिफ साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं जी? काशिफ साहब अब ऐसे करें, किचन से एक बोतल जो है पानी की उठाएं और ऊपर चलते हैं। चलें जी, उठा लें किचन से पानी। ये देखना है आपने, हम एक बोतल पानी की उठा ली। अब हम जा रहे हैं। जा रहे हैं आप? चलें जी, अब जा रहे हैं हम ऊपर। हाँ। काशिफ साहब आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। बहुत गर्मी है। ये देखें जी, ये जो है एक छोटा सा हमारा सेटअप है जहाँ पे चोकर, बंडा और बाकी जो नेसेसरी चीज़ें गौर से रेलिवेंट वो हैं। और ये आगे हम छत पे, ये रानी बैठी है, रैम्बो, और वो अजवा जो है, अजवा आगे माशाल्लाह। तो अभी ये जो है जंतर पड़ा है और वो जंतर की है बनाने के लिए उसका रखा गया है। तो ये फ़ायदे हैं जी, अगर आप जो है टॉप रूप पे जो है काम करना चाह रहे हैं, शौक़ करना चाह रहे हैं, तो आप घर में बैठे हुए जब भी आप ड्यूटी से आएँ, अभी थोड़ा सा सांस चढ़ गया, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए ऊपर आएँ तीसरी मंजिल पे, तो जब आते हैं आप घर थके हुए आएँ, जैसे भी सिचुएशन हो, आप फौरी जो है आप चेक कर सकते हैं कि क्या सिचुएशन है जानवरों की। तो काशिफ साहब दरवाज़ा खोलें और पानी डालें। पानी पिलाया था आज? हाँ, पानी पिलाया था। शक्कर वाला पानी पिलाया। शक्कर वाला पानी पिलाया? हाँ। चलें। ये देखिए, ये मैंने ढक्कन खोला और 1 लीटर पानी। वाह जी वाह काशिफ साहब, आप तो उर्दू बहुत अच्छी बोलते हो यार। ये तो एक रानी जो है ना जी, रानी आप कह रही है कि मुझे प्यार करो, और अजवा आपको प्यार नहीं चाहिए? चलो रैम्बो साहब, ये जी पानी डाल दिया है ताकि पानी इनके पास जो है 24 आवर पड़ा हो। ये देखिए आप मेरे साथ जो है ना, ये अजवा। चलें जी, ये सामने आ गई, ये ऊपर इनका पंखा लगा हुआ है जी। तो ये एक जो है चारे खाने, ओए ओए यार ना ऐसे ना कर, तेरी मेहरबानी यार, ऐसे ना क्या कर यार। ओए रानी, यहाँ पे जंतर के बॉक्स है जी, अगर हमने वंडा वगैरह या डालना हो, कटा हुआ चारा डालना हो, इधर डाल देते हैं। तो ये भी पायलट्स पड़े, और इसी तरह जी ये इनके लिए जगह थोड़ी सी छोड़ी हुई है। चलें जी, काशिफ आज आप बताएं, सुबह आप जब उठे हो क्या क्या किया सारा दिन का, मुझे बताओ। मैंने सुबह उठा है, जंतर खाया। चलो पंजाबी में बता दे यार, कुछ नहीं होता। मैं जब उठा हूँ, अरे यार पंजाबी में बता दे, कुछ नहीं होता। मैं जब उठा, हाँ जी, मैं इन्होंने पाया जी 1 ਤੋਂ 2 ਮੁੱਠੀ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜੰਦਰ। जंतर पे। ਹਾਂਜੀ। अच्छा ਉਸ जी ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ मैं ਜਦੋਂ ਪਾਈਆਂ ने ना खा गईਆਂ। ਉਸ यार ਤੋਂ एक ਬਾਅਦ मिनट, रैम्बो की गल सुन लें। रैम्बो कहना मेरी भी गल सुनो। रैम्बो साहब जंपिंग ना किया करें। चलें अब आपने ना बोलना है। रैम्बो यार प्लीज़, मैंने आपकी वीडियो बना लिया, आपने तंग नहीं करना, प्लीज़ जाएँ आप, जाओ अपने मम्मा के साथ खेलो। चलो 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 जी, सॉरी यार। अच्छा जी, मैंने 1 से 2 पाया गुट्टे इनके जंतर के 2 गुट्टे पाते जी तुम जंतर पे, फिर जो ये खा गई हैं। अच्छा मैंने फिर तुम की मैंने कीता? कीता जी, मैं चोकर ले लिया जी। चोकर ले लिया? किना चोकर लिया सी? मैं जी ले लिया जी कोई आधा किलो होवेगा। आधा किलो चोकर आ गया जी, फिर आधा होर? किलो चोकर होवेगा ते 3 क पा होवेगा दूजा बंडा। वंडा होएगा 3 पा? हाँ जी। फिर ते तेल है 40% तेल सी। 40 सीसी पाया बिच? हाँ जी।
40 सीसी तेल पाता तो फिर की उस कीता? तो बाद जी मैं उन्होंने मिक्स कर दिता। ठीक है। उस तो बाद मेरे को हल्दी पई सी, अच्छा, मैं हल्दी पा दी। हो हल्दी की नहीं पाई, सारी हल्दी चीज़ां बस दसने। ऐती चुंडी भरी है दे विच। ठीक है। मिठा सोडा मेरे को पिया सी, अच्छा वो भी मैं पा दिता। अच्छा उन्होंने मिक्स कर दिता, उत्तू मसाला मेरे को सी, वो अच्छा मसाला ही मैं चुंडी भरी दे विच पा दिता। अच्छा। मैं उन्होंने मिक्स करके ते अंदली अंदली दे विच कर। ठीक है। फिर खावा लग गया ना, उस तो बाद मैं सफाई की थी। सफाई अच्छा करके मैं पानी भरा, पानी भर के मैं फिर अच्छा पानी त्रोका, पानी त्रोक के सारे काम कुम करते मतलब पक्का छड़ा और ऊपर तिरपाल कर दी थी, उदली हेठ साड़ दी थी। अच्छा, वो सामने जो सिरकी है ये आप कितने बजे नीचे करते हैं? ये हम 2 बजे कर देते हैं। नहीं यार, 2 बजे ना किया कर। तुझे मैंने क्या कहा हुआ है? मैंने कहा था 1 बजे ना यार, ये देखे ना, ये तंग कर रहा है, जंपिंग करता है, कपड़े ख़राब करता है। तो गाइज दिस इज़ द शौक, ये प्यार है मेरे रैम्बो का, ये बजता है मेरे भाइयों। अच्छा ना यार, वो ये सामने सिरकी नज़र आ रही ना, ये काशिफ आपने 1 बजे, कितने हाँ, बजे? 1 बजे। 1 बजे ना डाउन कर देनी है इसकी जो है ना, वो आपने खोल देना है ताकि 1 बजे धूप उधर से आ जाती है और छाँव इस साइड पे आ जाती है। और ये करने के बाद पानी वगैरह चेक कर लिया करो, इनको शक्कर वगैरह। आज शक्कर क्या किया था? शक्कर था, ग्लूकोज में उसमें था, अच्छा, शक्कर काला का नमक पानी, था काला नमक और और बस मीठा सोडा था उसमें। चलें ठीक है। अच्छा जी, यह चीज़ें पा के तुसी उन्हें पिलाता, बकरियां हाँ सारी जी, खुश खुश बस खुश पी अगे गई, रखा है तो ना पी ली। खुश होकर पींदियां ने? हाँ जी बिल्कुल यही ना। चलें जी। और उसके बाद ये आपने तकरीबन कितने बजे किया है? ये मैंने किया होगा, ये मैंने मैंने आपको क्या 12। बताया, 12 बजे किया था? हाँ चलें ठीक है। ये 12 बजे आपने कर लिया, 12 बजे, 12 बजे, 12 बजे, और उसके बाद फिर कुछ किया कि नहीं किया? नहीं, उसके बाद कुछ भी नहीं किया। चलें, अब 12 के बाद आपने कुछ नहीं किया, मैं फिर आ गया, फिर मैंने आपको कहा चलें ऊपर। अब 4 साढ़े 4 बजे का टाइम है तकरीबन, ऐसे ही है। तो यहाँ पे हम आए हैं देखने के लिए, पानी डाल दिया है और बाकी बकरियों को देखा क्या सूरत हाल है। तो चारा वगैरह फिनिश हो गया। अब इनको ना शाम को डालेंगे हम, ठीक है ना? हाँ शाम को डालने का फ़ायदा ये है जी, अगर इनको डालते रहें तो फिर इनका जो है ना मैदे के इश्यूज़ भी आना स्टार्ट कर देते हैं। तो अभी ये है कि इनको तकरीबन जो है फ़ीड किया है 12 बजे तक जो फ़ीड करवाया है। अब मैंने जो है काशिफ से कहा है कि हमने ना इसको जो है तकरीबन 6 बजे के बाद इनको जो है वो जंतर पड़ा हमारा, जंतर डाल देंगे, और है भी पड़ी है वो डाल देंगे। अभी नीचे जो है वो आया चीज़ें सेल करने वाला, तो उसकी वॉइस जो है आ रही है, डिस्टर्बेंस के लिए माजर। तो अभी ये जी रैम्बो है, रैम्बो की जो मदर है वो अजवा है और वो रानी है। ठीक है जी, रानी आए कह दो यार, और वो अजवा है जी। चलें जी, मिलते हैं अगले व्लॉग में और आपको बताएंगे कि इंशाल्लाह डेली बेस पे एक ना एक टॉपिक चूज़ किया करेंगे। जंतर कितने का लिया यार, इसको तो रोक लें यार, ये मुझे कपड़े बार बार ख़राब करना चाह रहा है यार, क्या है तुझे? अच्छा काशिफ, ਹੁਣ ਨਾ इजाज़त फिर ले लै सारे दोस्तों को, सारे दोस्तों ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ पेज लाइक कर लो, चैनल में सब्सक्राइब कर लो। सरप्राइज़ कर दो। तो यार ਹੁਣ चैनल सरप्राइज़ करना बनता है ना, कह दे। चैनल सब्सक्राइब कर दियो भैया। कर दे हण, लै फिर तू खुश हो जा, सरप्राइज़ हो जाना है तेने।